वेलकम टू द कंप्लीट मेडिकल सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट टॉपिक हम लेते हैं कफ। जो कफ आता है मतलब किस कंडी मतलब कफ एक्यूट होता है, क्रोनिक होता है, कैसे आता है और मतलब क्या डिजीज हो जाती है और कितने टाइम तक अगर कफ कंटिन्यू आ रहा है तो किस डिजीज से मतलब कौन सी डिजीज हो जाएगी बॉडी में। तो वो सब आज हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। ठीक है, ये क्या होता है, साइनस, फेरिंग्स, ट्रैकिया, ब्रोंकियल ट्यूब्स, लैरिंग्स, ये सब सिस्टम है। ठीक है, एल्वोलाई वगैरह। तो बात करते हैं कफ की। ये पूरा स्ट्रक्चर दिया हुआ है, रेस्पिरेटरी वगैरह ये सब उसी में। कफ हिस्ट्री देखो, कफ जो आता है एक्यूट, सब एक्यूट एंड क्रोनिक। एक्यूट, सब एक्यूट एंड क्रोनिक देखो 3 टाइप से है। ठीक है, एक्यूट में क्या होता है, लेस देन 3 वीक, मतलब इसमें लेस देन 3 वीक का मतलब 3 हफ्ते से कम ही, मतलब जल्दी ही ये मतलब जैसे कोई वायरल इन्फेक्शन वगैरह हो जाता है उस कंडीशन में आता है। सब एक्यूट का मतलब 3 to 8 वीक्स, मतलब 3 हफ्ते से 8 हफ्ते तक कफ आ सकता है। क्रोनिक का क्या होता है, मोर देन 3 वीक्स, मतलब 3 हफ्ते से ज़्यादा। अब कफ एक्यूट की बात करते हैं, उसमें क्या होता है, मोस्ट कॉमन कॉजेस, मतलब किस कंडीशन में कफ एक्यूट का मतलब जो थोड़ा बहुत कफ आने लगता है, प्राइमरी कंडीशन। तो कॉमन कोल्ड मतलब जैसे कोई कोल्ड वगैरह हो जाता है, सर्दी जुकाम, तो उसमें भी कफ आने लगता है, लेकिन वो लॉन्ग टाइम तक नहीं रहता है। कॉमन कोल्ड जो मतलब वायरल इन्फेक्शन हो जाता है कोई कोल्ड वगैरह, तो उस कंडीशन में आता है। एक्यूट बैक्टीरियल साइनोटिस, साइनस, ठीक है, और प्रीटेसिस जिसे क्या बोलते हैं, काली खांसी। ठीक है, एग्जर्वेशन ऑफ सीओपीडी, एलर्जिक एलर्जिक रिएक्शन, ठीक है, और रिएक्शन सेकेंडरी इन्वायरमेंटल इरेंट्स। ये क्या हो गए एक्यूट कफ के मोस्ट कॉमन कॉजेस। नेक्स्ट बात करते हैं कफ वायरल इन्फेक्शन की। कफ वायरल इन्फेक्शन में हमारा रहता है अपर रेस्पिरेटरी वायरल इन्फेक्शन आर द मोस्ट कॉमन कॉजेज ऑफ कफ। इसमें क्या रहता है 83% विद इन फर्स्ट 48 आवर्स, मतलब ज़्यादा वही रहता है, एक दिन 2 दिन, तो विद इन 48 आवर्स 83%, और 26% ऑन डे 14 अराइज फ्रॉम द स्टिमुलेशन ऑफ कफ reflex in upper airway by postnasal drip under cleaning of the throat। ये क्या होगा, कफ वायरल इन्फेक्शन। अब कफ एक्यूट में बात करते हैं रिमेंबर की, तो इसमें क्या रहता है, थिंक बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस एंड यूज एंटीबायोटिक इज इफ एक्सप्रेशन ऑफ सीओपीडी विद रोजनिंग एसओबी और विजनिंग इज प्रेजेंट। ठीक है, कफ आर वॉमिटिंग सजेस्टिव ऑफ ब्रोडेटिला, हाँ, पर्टिसिस, और क्या रहता है, बैक्टीरिया साइनोसिट कैन प्रेजेंट लाइक ए वायरल रेंट्स बट यूज एंटीबायोटिक्स ओनली टू द फॉलोइंग आर प्रेजेंट। ठीक है, इसमें क्या रहता है, मैगजली टूथ कैच रहता है और पेटेंट नेजल डिस्चार्ज, डिस्कलर्ड नेजल डिस्चार्ज। ठीक है, एब नॉर्मल ट्रांसमिटेशन ऑफ एनी साइनस। ये कफ एक्यूट की रिमेंबर की बात हो गई। अब करते हैं इन एल्डरली क्लासिकल साइन एंड सिम्टम्स में भी मिनिमल सो कंसीडर। इसमें क्या रहता है, निमोनिया है हमारा, अस्थमा है, एस्पिरेशन है, CHF वगैरह है। अब कफ सब एक्यूट की बात करते हैं। कफ सब एक्यूट में हमारा रहता है पोस्ट इन्फेक्शस कफ, जैसे मतलब इन्फेक्शन हुए कुछ टाइम हो गया। ठीक है, पोस्ट इन्फेक्शस कफ, इसमें क्या रहता है, बिनाइन विद रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, नॉट निमोनिया, और क्या रहता, अल्टीमेटली रिजॉल्व्स विदाउट ट्रीटमेंट, रिजल्ट्स फ्रॉम PND और क्लियरिंग ऑफ द थ्रोट विद और विदाउट ब्रोंकियल टाइपर रेस्पॉन्सिवेंस, बैक्टीरियल साइनोसिस होता है और अस्थमा। ये कफ सब एक्यूट की बात होगी, मोस्ट कॉमन एटियोलॉजीज। अब बात करते हैं पोस्ट इन्फेक्शियस कफ ट्रीटमेंट। इसमें क्या रहता है, बीइंग विद ट्रीटमेंट सिमिलर टू द कॉमन कोल्ड, इफ बीजिंग यूज यूज ब्रोंकियोडायलेटर्स, दिस डज नॉट मेक्स डायग्नोसिस ऑफ अस्थमा, इफ नॉट रिजॉल्व्ड इन 1 वीक, हाँ, नेजल डिकॉन्जेस्टेड फॉर 5 days, एंटीबायोटिक्स टिल टोटल डिसअपियरेंस ऑफ कफ। अब बात करते हैं क्रोनिक कफ की। क्रोनिक कफ में हमारा क्या रहता है, इन इम्यूनो कॉम्प्लेंट पेशेंट 95% कॉइड बाई, ये किस्सा रहता है, जो अस्थमा रहता है, पोस्टनल ड्रिप रहता है, और गैस्ट्रोस्पेंगल रेफ्लक्स रहता है, क्रोनिक ब्रोंकियाटिस ड्यू टू
सिगरेट स्मोकिंग, जो भी सिगरेट स्मोकिंग वगैरह करते हो, और ब्रोंकियोसाइटिस यूज ए एंजियोटेंसिन कोबरिंग एंजाइम इनहिबिट्स। इवेल्यूशन ऑफ क्रोनिक कफ की बात करते हो तो इसमें हमारा रहता है हिस्ट्री रहता है और फिजिकल रहता है। हिस्ट्री में क्या रहता है, करेक्टर ऑफ कफ, क्वालिटी ऑफ द साउंड एंड द टाइमिंग ऑफ कफ, इसमें एक्सेप्ट द एब्सेंस ड्यूरिंग स्लीप, ठीक है, हैव नॉट शोन टू बी यूजफुल। ये हो गया बात हिस्ट्री का। अब फिजिकल का बात करते हैं तो उसमें क्या रहता है हमारा, ओरोफेरिंजियल म्यूकस और कोवल्स्टन अपीयरेंस सजेस्ट पोस्ट नेजल ड्रिप सिंड्रोम, और क्या रहता है साइलेंट पोस्ट नेजल ड्रिप सिंड्रोम। अब इवेल्यूशन ऑफ क्रोनिक कफ की बात करते हो तो उसमें हमारा रहता है हार्ट बर्न एंड रिग्रेशन सजेस्ट गैस्ट्रो ईसोफेगल रेफ्लक्स डिजीज में हमारा साइलेंट जीआरडी रहता है इन अप टू 75% ऑफ पेशेंट। ओबीजिंग सजेस्ट अस्थमा रहता है कितना, साइलेंट अस्थमा कफ वेरिएंट अस्थमा, ठीक है, इसमें क्या रहता है कफ वेरिएंट अस्थमा इन अप टू 57% ऑफ केसेस। ये बात हो गई इवेल्यूशन ऑफ क्रोनिक कफ की। अब इवेल्यूशन ऑफ क्रोनिक कफ में हमारा रहता है वेयर टू स्टार्ट, तो उसमें हमारा क्या रहेगा, चेस्ट एक्सरे नॉर्मल इज कंसिस्ट विद पीएनडी जेड अस्थमा क्रोनिक ब्रोंकाइटिस अनलाइकली ब्रोंकियोजेनेटिक कार्सिनोमा, और क्या रहता है सार्कोसोइड टीबी ट्यूबरक्लोसिस जिसे बोलते हैं एंड ब्रोंकियोसाइटिस। सिंस पीएनडी सिंड्रोम आर मोस्ट कॉमन स्टार्ट देयर, इसमें क्या रहता है साइनोसाइटिस और रिनाइट्स ऑफ द फॉलोइंग वेराइटीज नॉन एलर्जिक एंड एलर्जिक, ठीक है, नॉन एलर्जिक भी रहेगा एलर्जिक भी रहेगा, और पोस्ट इन्फेक्शियस वैसोमोटर ड्रग इंड्यूस्ड एंड एनवायरमेंटल इरिटेट इंड्यूस्ड। क्रोनिक कफ पीएनडी की बात करते हैं तो उसमें हमारा था पीएनडी इज बाई फेयर द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ क्रोनिक कफ, ठीक है, ये हम बात किसकी कर रहे हैं, क्रोनिक कफ की, ठीक है। सिंस द साइन एंड सिम्टम्स आर नॉन स्पेसिफिक द डेफिनेटिव डायग्नोसिस कैन नॉट बी मेड बाई हिस्ट्री एंड फिजिकल एग्जामिनेशन एलोन, ठीक है। थेरेपी में क्या रहता है, फर्स्ट जनरेशन एनेस्थेसिन प्लस ए डिकोजिस्टेंट। आगे बात करते हैं थेरेपी की। थेरेपी में हमारा रिमेंबर क्या रहता है, द न्यूअर जनरेशन एच एंटीगोनिस्ट डू नॉट अपियर टू बी इफेक्टिव व्हेन कफ इंड्यूस्ड बाई पोस्ट नेजल ड्रिप इज नॉट मीडिएटेड बाई हिस्टामिन। जो अभी हमने बात की थी पीएनडी जो पीएनडी की बात कर रहे हैं, पीएनडी क्या होता है, प्रोक्सिमल नॉक्टर्नल और डिस्पेनिया, ठीक है, प्रोक्सिमल नॉक्टर्नल डिस्पेनिया पीएनडी बोलते हैं इसे, ठीक है। अब थेरेपी की बात होगी, उसके आगे करते हैं क्रोनिक कफ अस्थमा की। क्रोनिक कफ अस्थमा हमारा क्या रहता है, कफ कैन बी द ओनली सिम्टम ऑफ अस्थमा इन अप टू 57% पेशेंट कफ वेरिएंट अस्थमा, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव एयर फ्लो ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ पीएफटी पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, ठीक है, पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव। थेरेपी में हमारा क्या रहता, इज सीवियर पियो स्टेरॉइड्स फॉलोड बाई इनहेल्ड स्टेरॉइड्स फॉर 6 to 8 weeks विद बीटा एगोनिस्ट, इफ माइल्ड इनहेल्ड स्टेरॉइड्स विद बीटा एग्नोसिस्ट। अब देखो ये ड्राई कफ, देखो कफ हमारा किस दो तरीके से आएगा, कफ ऑफ ड्राई एंड वेट कफ। ड्राई कफ एक जो बात हो गई ये है ड्राई कफ, ठीक है, और इधर बात करते हैं वेट कफ की। ड्राई कफ में क्या रहता है, हमारा अस्थमा है, अस्थमा की वजह से कोल्ड है, हाँ गर्ड है, स्लीप एपनिया है, वोकल कॉर्ड है, डिसइंफेक्शन है, एलर्जिक है, और कोविड, जो अभी कोविड तो फिलहाल चल ही रहा है। कोविड क्या है, कोरोना वायरस डिजीज। और वेट कफ की बात करते हैं तो वेट कफ में हमारा क्या है, कोल्ड है, फ्लू है, लंग्स इन्फेक्शन है, जैसे लंग्स में इन्फेक्शन हो गया, सिस्टिक फाइब्रोसिस है, सीओपीडी है, एक्यूट कंडीशन है, ब्रोंकियाटिस है, और ब्रोंकियोसिटोसिस। ये क्या हो गया डिफरेंस, ये ड्राई कफ कब आएगा और वेट कफ कब आएगा, ये
दोनों को अलग अलग तरीके से डिवाइड कर दिया। तो कफ से रिलेटेड जहाँ भी कोई अगर आपको और कन्फ्यूजन रहता है, वैसे हमने पूरा टॉपिक क्लियर कराया, अगर कहीं भी कोई कन्फ्यूजन रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू। एनी क्वेश्चन प्लीज़ आस्क।